हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम करने वाले हैं लेवल 13 स्केपिंग कैट। तो पहले हम बना के देखते हैं ये कि क्या होता है। तो देखते हैं हम। अब हम कुछ और बना के देखते हैं क्योंकि वो पहला वाला तो हमारा हुआ ही नहीं सक्सेस। शायद हो जाए। ज़्यादा कुछ खिचड़ी हो गई, सॉरी फ्रेंड्स। हो गया फ्रेंड्स। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो सब्सक्राइब एंड लाइक